दोस्तों, मूवीज में जानवरों के चलने की आवाजें हमें एकदम रियल लगती है, जबकि हमारे दिमाग को पता होता है कि ये बिल्कुल भी रियल नहीं है। तो कैसे ये आर्टिस्ट इतनी अचूक साउंड इफेक्ट्स निकालते हैं? स्टेफन इसके माहिर हैं। देखिए कैसे घोड़े के एक्शंस की नकल ये करते हैं। एक टिप मेरी तरफ से, आंख बंद कर सुनो। है ना एकदम झकास। आगे देखो। Some bones. पसंद आया हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। ओके बाय।